इंडिया के अंदर जो मिडिल क्लास का सेगमेंट है ये हमेशा त्रस्ती रहा है, हमेशा त्राहिमाम त्राहिमाम करता रहा है, चाहे 2014 से पहले हो चाहे 2014 के बाद हो, ये डिबेट वाली बात है ही नहीं। बहुत लोग इस पे भी ऑफेंड हो जाएंगे कि यहाँ मैं क्या बात कर रहा हूँ, एक पर्टिकुलर चीज़ को टारगेट करो, मगर पहले वाले को भी टारगेट करो, इस वाले को भी टारगेट करो, ऐसे नहीं है। मैं दोनों को टारगेट करो, मैं किसी धर्म विशेष की बात नहीं कर रहा, मैं सबको बोल रहा हूँ मैं। तो ऐसे में जो मिडिल क्लास हमेशा त्राहिमाम त्राहिमाम करता है, ऐसे में बहुत सारी कंपनी अपनी व्हीकल लॉन्च करती है, क्योंकि मिडिल क्लास को चाहिए भाई पैसे बचाने, और वो पैसे बचाने के लिए कुछ भी कर सकता है, कुछ भी इन द सेंस, वो नहीं कुछ भी इन द सेंस कि वो अगर कन्वेंशनल फ्यूल है तो उसको छोड़ के इलेक्ट्रिक स्विच कर सकता है। तो ऐसे में लोगों ने भाप लिया है, कंपनियों ने, तो वो नए नए इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च कर दिए। तो ऐसे में हमारी एक कंपनी है जिसको आप लोग सभी जानते हो, कोमाकी इलेक्ट्रिक व्हीकल, ये कैसे पीछे रह गया है? जैसे ओला वगैरह लॉन्च करी, एथर ने लॉन्च किया अभी रिसेंटली, और भी ऐसे बहुत सारी इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च किए हैं। तो ऐसे में कोमाकी भी अपना सबसे सस्ता इलेक्ट्रिक बाइक लाने वाला है। हाँ बाइक, सच सुन रहे हो आप लोग, बाइक ही लाने वाले हैं, और ये आपको 100 किलोमीटर तक की रेंज बड़े आराम से देगा, एज पर कंपनी क्लेम अभी तक जो उसने बताया। तो अगर आप लोग जानना है कि कोमा की अपनी कौन सी बाइक लाने वाली है, क्या होगा उसके अंदर, कितनी मिलेगा, और क्या उस पर सब्सिडी मिलेगी नहीं मिलेगी, मैं सब बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो अगर आप लोग जानना है तो भैया ये वीडियो पूरी एंड तक देना, कहीं भी स्किप मत करना। और भैया वीडियो स्टार्ट करने पहले आप सभी को राम ना, कैसे आप लोग, और भैया सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब यहाँ वो ले लो, मेंबरशिप, मेंबरशिप लेना, सब्सक्राइब ही कर दो, मेंबरशिप छोड़ दो, वो किसी को लेना भी नहीं है, अगर चाह रहे हो तो भी नहीं दूंगा मैं, वो मैंने सिर्फ ऐसे लगा रखा है, ठीक है। बाकी अगर बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को, वो बिना किसी डेडिकेशन, जिससे हम गवर्नमेंट काम करते हैं, मेरी कोई डेडिकेशन नहीं है। Have you ever wondered what the solution to the increasing petrol and diesel prices could be? Imagine a world where your commute is not only cost-effective, but also eco-friendly. This vision can become a reality with the advent of electric bikes, such as the Komaki MX3. Our first segment will focus on the impressive range of the Komaki MX3. The bike is equipped with a powerful lithium-ion battery pack. This pack enables the bike to travel up to 100 kilometers on a single charge. Furthermore, the bike is equipped with an automatic transmission to provide a smooth riding experience. Charging the bike to full capacity takes between 3 to 4 hours, making it a convenient option for daily commutes. Next, we delve into the motor and speed of this electric bike. The Komaki MX3 boasts a brushless DC hub motor, providing it with formidable power. In terms of speed, this electric bike can reach up to 60 kilometers per hour. For a tailored riding experience, the bike offers different riding modes to choose from. In our third segment, we explore the remarkable features of the Komaki MX3. This bike comes with a push start button, navigation, mobile connectivity, a digital instrument console, and reverse assist. Additional features include an anti-theft alarm, a clock, a USB charging point, LED headlights, and a low battery indicator. With a digital speedometer, a digital tachometer, and a digital odometer, the Komaki MX3 leaves no stone unturned in providing an advanced riding experience. Finally, we discuss the cost of the Komaki MX3. The starting ex-showroom price of this electric bike is just 1,15,000 rupees. The on-road price can go up to 1,18,000 rupees. If you're interested in purchasing the bike on EMI, that option is also available. In conclusion, the Komaki MX3 is a game changer in the world of electric bikes. With its impressive range, powerful motor, and multitude of features, it offers a sustainable and economical solution for the modern commuter. Why continue to bear the burden of increasing fuel prices when you can switch to an efficient, eco-friendly alternative? The future of commuting is here, and it's electric. तो अब ये तो देखने वाली बात है कि कोमाकी इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन वो कब देगी और कब ये लॉन्च करेगी। और भैया अभी जो कोमाकी MX3 है इसका नाम चेंज करेगी या इसको लॉन्च करेगी या इसके अलावा कुछ और लॉन्च कर देगी, क्योंकि भैया कंपनी के अंदर क्या चल रहा है ये कंपनी के अंदर वाले ही बता सकते हैं। मतलब उनके अंदर भी एक डीड बनती है ना कि भैया हम इस अगर इस पर काम कर रहे हैं तो आप लोग ये बाहर नहीं बता सकते, ये
क्या कहते हैं, ब्रेकिंग ऑफ पॉलिसी हो जाएगा या फिर कुछ ऐसे हो जाएगा, कुछ लीगल टर्म होता है। तो लोग भी इसलिए नहीं बताते, वो अपना क्या सुमड़ी में घूमने करते रहते, सुमड़ी में काम करते रहते हैं। तो जब लॉन्च करने टाइम आता तब छाती चौड़ी करके बताते हैं, वी आर लॉन्चिंग एंड वी आर प्राउड टू लॉन्च दिस, ऐसे बोलते हैं। तो फिर देखने वाली बात है कि वो कब इसके बारे में इन्फॉर्मेशन देगी और मैं कब आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन और दे पाऊंगा इसके रिगार्डिंग। तो अगर आप लोगों को ऐसी इन्फॉर्मेशन और चाहिए डेली बेस पे, तो भैया सब्सक्राइब कर लो, मेरे को इंस्टाग्राम में फॉलो कर लो, भी मैं दोनों ऐसी इन्फॉर्मेशन डालते रहता हूँ। तो इंस्टाग्राम पर आप लोग मैं पर्सनली जान पाओगे मैं पर्सनली कैसा, मेरा मतलब कैसा व्यक्तित्व है, मैं धर्म विरोधी हूँ या धर्म विरोधी नहीं हूँ, आप लोग मेरे को वहाँ जान पाओगे। यहाँ तो मैं ये है कि मैं न्यूट्रल बात करता हूँ, मैं आगे हिंदू के लिए बात करता हूँ तो मुस्लिम की बात करता हूँ, क्रिश्चियन के लिए बात करूँगा और सिखों के लिए बात करूँगा, मतलब सारे धर्म को लेके चलता हूँ, इंडिया को लेकर आगे चलता हूँ, धर्म को थोड़े पीछे, इंडिया को आगे लेके चलता हूँ। तो ऐसे कर सकते हैं, अगर आप अंदर से थोड़ा अपनी सेंसिटिविटी थोड़ा कम करोगे ना, ऐसे आप कर सकते हो, सच में कर सकते हो, मानो। बाकी अगर आप लोग चाहते हो आपकी क्वेरी को सॉल्व किया जाए किसी की रिगार्डिंग, तो आप लोग कमेंट कर सकते हो, वरना मेरे को इंस्टाग्राम में बता सकते हो, बिना फॉलो करे ही बता सकते हो, इसकी बात नहीं, मैंने पब्लिक कर रखी है। तो आप लोग मेरे को मैसेज कर सकते हो बिंदास, मैं आपको रिप्लाई जरूर कर दूँगा। बाकी अगर आपको मेरे को डाउट है क्वेरी किसी बाइक को लेकर, गाड़ी को लेकर, किसी स्कूटर को लेकर, तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम डीएम पूछ सकते हो, मैं आपको क्वेरी 100% सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आप लोग चाहते हो उस क्वेरी पर डिटेल वीडियो बना दूँ, मैं अपनी इन्फॉर्मेशन जुटा के आपके लिए डिटेल वीडियो लेकर आ जाऊँगा, ताकि आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाए कम से कम समय के अंदर, वीडियो फॉर्म कर दूँ, ताकि आप लोग जब मन की दे सको चाहो तो शेयर भी कर सको। बाकी इस वीडियो से इतना ही गाइस, अब वीडियो चलेगी मिट्टी लगी, तो आपको पता क्या करना, लाइक कम सब्सक्राइब, तुम लोग टेक केयर।